दोस्तों, अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में आवाज़ कम दे रहा है और आप इससे परेशान हो तो फ़ोन में एक सेटिंग बताऊंगा। यदि आप इस सेटिंग को यूज करते हो, आपके फ़ोन का 200 गुना तक आवाज़ बढ़ जाएगा। इतना आवाज़ बढ़ जाएगा ना, आपके कानों पे यकीन नहीं होगा। ये ट्रिक 100% काम करेगा। किसी भी फ़ोन के स्पीकर में आवाज़ को बढ़ा सकती हो। इसके लिए करना क्या है, गूगल क्रोम को ओपन करना है और गूगल पे सर्च कर लेना है वाईटेक.इन का जो पहला वेबसाइट है उसको ओपन कीजिए और ऊपर सर्च बार में लिखिए वॉल्यूम बूस्टर। जो पहला पोस्ट है उस पर क्लिक करके नीचे जाइए, इंस्टॉल बटन पे क्लिक करके यहां से एक ऐप को इंस्टॉल कीजिए, ऐप को ओपन कीजिए और यहां पे आप 60 से लेकर के मैक्स लेवल तक साउंड को बढ़ा सकते हो। यदि आप मैक्स लेवल कर दोगे ना तो 250% से भी ज़्यादा आपके फ़ोन का साउंड बढ़ जाएगा। इतना बढ़ेगा ना दोस्तों, आपको यकीन नहीं होगा। तो एक बार ट्राई करके देखिए, 100% काम करेगा।